पार्ट दस, ओ की मात्रा नमस्ते बच्चों नमस्ते मैम कैसे हैं आप? बहुत अच्छे बच्चों, आज हम सबसे पहले एक मज़िदार कविता पढ़ेंगे उस कविता की मदद से एक नई मात्रा, ओ की मात्रा के बारे में सीखेंगे चलिए, अब इस कविता को पढ़ते हैं भोर हुई कोयल बोली, कुहु कुहु कोयल बोली घूम घूम कर मोर्ड नाचा, तोता और मैना भी नाचे डोलक बजाता बंदर आया, साथ में अपनी टोली लाया कैसी लगी ये कविता? अच्छी क्या अच्छा लगा? इस कविता से आज हम ओ की मात्रा के बारे में जानेंगे ओ की मात्रा को ओ के चिन्ह से दिखाया जाता है ओ की मात्रा को किसी भी अक्षर के पीछे लगाया जाता है कविता में और कौन-कौन से शब्दे हैं जिसमें ओ की मात्रा लगी हुई है बोली, तोली, ढोलक आईए ओ की मात्रा के कुछ शब्द सीखें ढोलक, तोता, कोयल, मोर समझे और पढ़िए नोट, चोट, कोट, वोट भोला, गोला, मोटा, छोटा मोटर, जोकर, बोतल, कोयल आईए पढ़े, नाचो गाओ होली है होली का दिन था सभी जानवर चुप चाप बैठे थे तोता और कोयल पेड़ पर बैठे थे तोते ने खरगोश पर पानी डाल दिया कोयल ने उसके उपर गुलाल डाल दिया खरगोश पीला हो गया लोमडी बोली होली है भई होली है नाचो गाओ होली है फिर सब ने एक दूसरे को गुलाल लगाया घोडे ने ढोल बजाया मोर खुशो करनाचा सब गाने लगे नाचो गाओ खुशी मनाओ होली का दिन आया है झाल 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 झाल